हाय गाइज, अस्सलाम वालेकुम। माय नाम फ़ारूक खान। वेलकम बैक टू एफ के गॉड फार्म यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और पास में लगे घंटे के निशान को दबाना मत भूलेगा, क्योंकि हम बकरों के रिलेटेड सारी जानकारी इस यूट्यूब चैनल पर शेयर करते रहते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ माशाल्लाह टॉप क्वालिटी की सोजत एंड तोतापरी क्रॉस फीमेल गॉट, जो कि काफ़ी हेल्दी और काफ़ी अच्छी लेंथ में है। दोस्तों, आप देख सकते हैं बकरी की लेंथ और बकरी की बॉडी स्ट्रक्चर, बकरी का पंच और झालर पट्टी फुल साइज़ की बकरी है। दोस्तों, अभी इस बकरी की एज की बात की जाए तो इसकी एज है 7 से 7.5 महीना। और इसकी बॉडी वेट की बात की जाए तो इसका बॉडी वेट है 29 से 33 kg, जो कि अभी 7 महीने की उम्र में है। अभी सिर्फ 7 से 7.5 महीने में माशाल्लाह बकरी ने काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया है। आप बकरी का पंच देख सकते हैं, माशाल्लाह तबीयत खुश हो जाएगी आपकी बकरी का पंच देखकर। फुल पंच की बकरी है, जो कि एफ के गॉड फार्म पर है। जो भी भाई इनको लेने में इंटरेस्टेड हो वो प्लीज़ स्क्रीन पर दिए नंबर पर ज़रूर कांटेक्ट करें। डिटेल्स हमने पूरी इस वीडियो में आपको दे रखी है। देख सकते हैं आप बकरी का पंच, एकदम चेहरे का रुबाब, गला पट्टी, बकरी के कान। दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि कोई भाई इस बकरी को परचेज़ करके हैदराबादी या फिर सोजत दोनों में से किसी भी ब्रीडर से अगर इस बकरी को क्रॉस करवाएगा तो माशाल्लाह इसका जो रिजल्ट होगा वो एक नंबर क्वालिटी, क्योंकि आप बकरी का पंच देख सकते हैं, बकरी का कलर देख सकते हैं और इसका बॉडी स्ट्रक्चर, लेंथ, जो भी ये सब आपके सामने है गाइस। तो दोस्तों, डिटेल्स हमने पूरी इस वीडियो में दे रखी है और इसकी प्राइस के लिए आपको स्क्रीन पर नंबर मिल जाएंगे, आप इस पर कॉल कीजिएगा, आपको इसकी प्राइस के बारे में बता दिया जाएगा। ये बकरी एफ के गॉड फार्म पर है, जो कि जोधपुर के पिपराड़ सिटी एरिया में लोकेटेड है। कैसा लगा ये आपको वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और पास में लगे घंटे के निशान को ज़रूर दबा दें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें और इस वीडियो को पूरा समझने के लिए आप वीडियो को एंड तक कंटिन्यू ज़रूर देखें। इंशाल्लाह हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, फ़ी अमानिल्लाह। अपना ख्याल रखें।